सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। वैसे तो आप कफ सिरप के बारे में जानते होंगे और ये भी जानते होंगे कि आपको कफ सिरप सिर्फ आप खांसी में इस्तेमाल करते हैं, यानी कि खांसी में इस्तेमाल किया जाता है और ये किसी समस्या को और नहीं ठीक करता। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं, कफ सिरप तो एक होता है लेकिन उसका इस्तेमाल कई जगहों पर किया जाता है, जो कि ज़्यादातर जो ये बातें हैं आपके डॉक्टर अच्छी तरह से जानते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में कफ सिरप के बारे में आपको टोटल जानकारी देंगे, तो उसके लिए आप इस वीडियो को ज़रूर शुरू से अंत तक देखें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। दोस्तों एक प्रोडक्ट है मेरे पास, सुप्को डी कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है और कुछ अंदर की बोतल की पैक देखें तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। हल्का रेड ट्रांसपेरेंट ये लिक्विड होता है और इसके कंपोजिशन पे नज़र डालें तो इसमें डेक्सोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनरमाइन मिलिएट साल्ट देखने को मिलता है, यानी कि इन तरह के मुख्य साल्टों को डालकर सुप्को डी सिरप को बनाया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा ये साल्ट माना जाता है कफ वाली यानी कि ड्राई कफ वाली समस्या को ठीक करने के लिए। अक्सर दोस्तों खांसी कब स्टार्ट होती है पहले ये हम जान लेते हैं। पहले आपको डायरेक्टली खांसी नहीं होता, आपको हल्की फुल्की सर्दी ज़ुकाम होती है, गले में खराश स्टार्ट होता है, छींकें आती हैं, नाक से पानी आता है, हल्का फुल्का फीवर आ जाता है। ये स्टार्टिंग में होता है खांसी शुरू होने से पहले, और इसी वक्त अगर आप मेडिसिन ले लेते हैं तो आपकी आगे चलकर आपको खांसी नहीं आता, या कोई घरेलू नुस्खा अपना लेते हैं तो आपकी सर्दी ज़ुकाम जो है शुरू में ही ठीक हो जाता है और आगे खांसी नहीं होता। लेकिन जैसे ही आप लापरवाही करते हैं, इन चीज़ों के होने के बाद भी आप कोई मेडिसिन नहीं लेते हैं, उस पर आप ठंडे पानी पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, तो ये आपके सर्दी को और बढ़ा देता है और आगे चलकर सर्दी ही खांसी में कन्वर्ट हो जाता है। सूखी खांसी या फिर गीली खांसी की आपको शिकायत हो जाती है। तो दोस्तों सुप्को डी जो सिरप है ये खास तौर से सूखी खांसी के लिए है। ये दोस्तों अगर आपको एक एक दो दो तीन तीन मिनट तक लगातार खांसी आती रहती है, खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं और आपका पसीना छूटने लगता है, पेट दर्द करने लगता है, तो उन तरह की सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए सुप्को डी सिरप काफ़ी बेस्ट है और ये काफ़ी अच्छा काम भी करता है। साथ ही दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूँगा, एक गीली खांसी में मुंह से कफ काफ़ी ज़्यादा निकल आता है, ऑटोमेटिक निकलता है, वो गीली खांसी होती है। और एक खांसी आपको ऐसा आता है कि आपके गले में खिंच की समस्या देखने को मिलती है, गले में खराश लगता है, चुभन टाइप लगता है, कुछ खाने पीने में गले में दर्द स्टार्ट होने लगता है और कफ जो है मुंह में ही रहता है, बाहर नहीं निकल पाता, उसे ही सूखी खांसी कहते हैं। उन कंडीशन में सुप्को डी सिरप का रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखा गया है। अगर आपको इन तरह की समस्या होती है तो उन कंडीशन में आप इस सिरप का एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। इस्तेमाल करने से पहले आप चाहें तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। दोस्तों ये थे खांसी के यूजेस के बारे में, यानी कि खांसी आने पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टार्टिंग के जो लक्षणें होती हैं खांसी आने से पहले, जैसे कि गला का जाम हो जाना, गला का खिचखिच होना, नाक से पानी आना, छींक आना, नाक में कलबलाहट होना, यानी कि सर्दी के लक्षण अगर आपको दिखते हैं, खांसी नहीं आता, तो उन कंडीशन में भी आप सुप्को डी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये उसमें भी काफ़ी अच्छा काम करता है। अभी तक आपने जाना कि जो सूखी खांसी के सिरप आते हैं वो ओनली ज़्यादा खांसी होने पर ही दिया जाता है, लेकिन इसे सर्दी ज़ुकाम की समस्या में भी हम ले सकते हैं, उसमें भी अच्छा काम करता है। तो ये था दोस्तों इसके यूजेस के बारे में। अब बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसका डोज क्या होता है। तो दोस्तों फ़िलहाल मेरे पास 60 ml का बॉटल है, ये आपको 100 ml के बॉटल में भी उपलब्ध मिल जाता है, और 60 ml का बॉटल करीब 50 से 55 रुपये का पड़ता है, और 100 ml का बॉटल आपको 80 से 90 रुपये का पड़ता है।
100 ml वाला बॉटल एडल्ट यानी बड़े लोगों के लिए आता है और 60 ml का बॉटल जो होता है बच्चों के लिए आता है, क्योंकि इसमें कंपोजिशन जो है बच्चों के हिसाब से इसमें थोड़ा कम कर दिया जाता है, ईच 5 ml हो जाता है इसमें। तो इसकी डोज की बात करें तो इसे जो है हम 5 महीने से ऊपर और 3 या 4 साल तक के बच्चों में 2.5 ml दिन भर में 3 बार दे सकते हैं। और यही बच्चा अगर 4 या 5 साल से ऊपर का है और 10 साल तक का है, 11-12 साल तक का है, तो उसे हम 5 ml दिन भर में 3 बार दे सकते हैं। यही बच्चा 12 साल से ऊपर होता है या एडल्ट होता है तो उसे 10 ml दिन भर में 3 बार दिया जाता है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसके निम्न साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इसके पीने के बाद ज़्यादा सुस्ती लगना, चक्कर आना, चलते समय पैरों का लड़खड़ाना। दोस्तों बस इसी तरह की साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलती है। बहुत से लोगों को इसके पीने के बाद काफ़ी ज़्यादा नींद भी आता है। तो अगर आपको हल्की फुल्की समस्या हो तो आप रात में 1 बार पिएं, तब भी ये सिरप काम करेगा और आप नींद की समस्या आपको दिन में देखने को नहीं मिलेगी। तो ये थे इसके यूजेस और डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को ज़रूर दिल से लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़रूरतमंदों के पास शेयर कर दें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।